नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सिद्धार्थ। आपका मेरे इस YouTube चैनल मेडिसिन्स न्यूज़ में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं इस मेडिसिन के बारे में, इस कैप्सूल के बारे में, जिसका नाम है लुपीमॉक्स 500 कैप्सूल। लुपीमॉक्स कैप्सूल का नाम आपने पहले भी सुना होगा, बहुत सारे लोगों ने पहले भी इसका इस्तेमाल किया होगा और बहुत सारे लोग इस्तेमाल करने वाले होंगे, तो उन्हीं के लिए आज हमने इस वीडियो को बनाया है। बात करेंगे लुपीमॉक्स कैप्सूल के बारे में, तो बहुत सारे लोगों को खांसी की समस्या होना, खांसी का इन्फेक्शन होना, गले में खराश, चेस्ट इन्फेक्शन, दांत का इन्फेक्शन, दांत में दर्द होना या फिर दांत में पस पड़ जाना, कोल्ड होना, नाक बहना या फिर गले में जकड़न होना, चेस्ट में जकड़न होना, ये सारे इन्फेक्शन रहते हैं। तो आप लोग भी अगर इन्फेक्शन से पीड़ित हैं तो आप लोग भी इस कैप्सूल का इस्तेमाल अपने इन्फेक्शन को ख़त्म करने के लिए कर सकते हैं। ये एक बहुत ही बेहतरीन कैप्सूल है, बहुत ही बढ़िया मेडिसिन है, जो कि 1 से 2 दिन में ही आपके इन्फेक्शन को कवर कर देती है, उसे ख़त्म कर देती है। दोस्तों, ये मेडिसिन आपको किसी भी केमिस्ट शॉप से, किसी भी रिटेल शॉप से आसानी से मिल जाएगी। कहीं से भी आप इसे परचेज़ कर सकते हैं, ख़रीद सकते हैं। ये ऑनलाइन भी अवेलेबल है, ऑनलाइन भी आप इसे परचेज़ कर सकते हैं, मंगवा सकते हैं। अब दोस्तों, बात करेंगे इसके अंदर डले हुए कंपोनेंट के बारे में। तो इसमें अमोक्सिसिलिन थ्राइहाइड्रेट पड़ा हुआ है 500 मिलीग्राम में, जो कि एक बहुत ही बढ़िया कंपोनेंट है, बहुत ही बढ़िया सॉल्ट है। ये आपकी बॉडी के गले के इन्फेक्शन को, कोल्ड के इन्फेक्शन को, टीथ इन्फेक्शन को ख़त्म करता है और आपको बहुत ही जल्दी रिलीफ दिलाता है। अब दोस्तों, बात करेंगे इसकी कंपनी के बारे में। तो लुपिन कंपनी का बहुत ही शानदार बेहतरीन ये प्रोडक्ट है। अब बात करेंगे इसके प्राइस के बारे में। तो 96 रुपीज़ और 55 पैसा में आपको ये 15 कैप्सूल कहीं से भी मिल जाएंगे। कहीं से भी आप इन्हें परचेज़ कर सकते हैं, ख़रीद सकते हैं। एक्सपायरी की बात करें तो लगभग 2 साल की इसमें आपको एक्सपायरी मिल जाती है। हमेशा एक्सपायरी देखने के बाद मेडिसिन का यूज़ करें, मेडिसिन का इस्तेमाल करें। अब दोस्तों, बात करेंगे इसके होने वाले साइड इफ़ेक्ट के बारे में कि क्या क्या आपको इसके साइड इफ़ेक्ट भी देखने को मिल सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आप लोग इस कैप्सूल का ज़्यादा मात्रा में इस्तेमाल कर सकते हैं तो कॉन्स्टिपेशन होना, डायरिया होना, वॉमिट होना, एब्डोमिनल पेन होना, एसिडिटी होना, ये सारी समस्याएं भी आपको आ सकती हैं। इसलिए डॉक्टर के परामर्श के बिना, डॉक्टर की सलाह के बिना मेडिसिन का सेवन ना करें। तो दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगे लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।